आज हमने एक कुत्ते को मूर्ख बना रहे हैं। कुत्ते की आवाज़ सुन के एकदम शांत बैठा है, तो ऐसा लग रहा है कि मैं अपनी कम्युनिटी में ही हूँ। बहुत जोर जोर से रो रहा था, वो चुपचाप बैठ गया है। ऐसा लग रहा है इसको डांट पड़ रही है। सो जा वरना मारूंगी ऐसा।